अगर कोई पक्षी बर्ड रोबोटिक हो और उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस AI लगा हो तो उसमें कई खास फीचर्स हो सकते हैं। वह खुद से उड़ने, दिशा पहचानने और मौसम के अनुसार अपनी उड़ान बदलने में सक्षम होगा। वह आवाजें पहचान सकता है, इंसानों से संवाद कर सकता है और खतरों का पता लगाकर सतर्क कर सकता है। उसमें कैमरा और सेंसर लगे होंगे जिससे वह निगरानी कर सकेगा। यह पक्षी वातावरण में बदलाव का डेटा इकट्ठा कर सकता है और वैज्ञानिक शोध में मदद कर सकता है। यह रोबोटिक पक्षी पूरी तरह से स्मार्ट और आत्मनिर्भर होगा।